एक हरे भरे जंगल में ची ची नाम की एक छोटी चिड़िया रहती थी। एक दिन तेज हवा चली और चिड़िया का छोटा सा घोंसला पेड़ से गिर गया। चिड़िया उदास होकर बोली, अब मैं कहाँ रहूंगी। तभी गिलहरी मीठू आई और बोली, चिंता मत करो, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। दोनों ने मिलकर नया घोंसला बना लिया और चिड़िया खुशी से बोली, धन्यवाद दोस्त। अच्छे दोस्त हमेशा मुश्किल समय में एक दूसरे की मदद करते हैं। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।